संभल के मुस्लिम इलाके में मिला 46 साल से बंद पड़ा शिव मंदिर। योगी के बुलडोजर ने खोल दिया सारा राज। शिवलिंग देखकर पूरी दुनिया हुई हैरान। प्रशासन की टीम जब संभल में बिजली चोरों को पकड़ने के लिए गई थी तो उसी दौरान पुलिस को 46 साल से बंद पड़ा एक मंदिर मिला। मंदिर के अंदर हनुमान जी की प्रतिमा और शिवलिंग भी मिला है, जिसके बाद खुद अधिकारियों ने मंदिर की सफाई की। दावा है कि संभल में 1978 के बाद इस इलाके से हिंदुओं को पलायन करना पड़ा और मंदिर की देखरेख करने वाला कोई नहीं बचा, लेकिन अब प्रशासन की मदद से इस मंदिर को दोबारा खुलवाया गया है। अगर आपको भी यह देखकर खुशी हुई तो वीडियो लाइक कर कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।